Welcome back friends in my channel ASW Education. So today we will discuss about the difference between gap type lightning arrestor and gapless type lightning arrestor. So let's start. What happened in gap type lightning arrestor? As the name suggests, the gap type, there is a gap between the two spheres. That's why is called as the gap type lightning arrestor. ठीक है. तो क्या होता है कि जैसे हम इसकी थ्योरी जानेंगे कि दिस इज सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ लाइटनिंग अरेस्टर विथ टू रॉड्स फेसिंग ईच अदर. जैसे कि मैंने ये यहाँ पे दो रॉड बनाया है, ये एक में की तरफ फेस करके रहते हैं, मतलब डायरेक्शन, और इसमें गैप होती है. ठीक है, इसलिए इसे गैप टाइप लाइटनिंग अरेस्टर कहते हैं. और जो गैपलेस होता है, गैपलेस में क्या होता है, जिंक ऑक्साइड मटेरियल यूज़ किया जाता है इंसुलेटिंग रॉड में, और उसका जो आउटर शेल होता है मीन्स हाउस्ड बाय पोर्सिलिन इंसुलेटर. जो आउटर शेल होता है वो पोर्सिलिन इंसुलेटर का बना हुआ होता है. और इन टर्म्स ऑफ कॉस्ट क्या होता है कि जो गैप टाइप लाइटनिंग अरेस्टर होता है वो चीप होता है, और गैपलेस जो होता है वो कॉस्टली होता है बिकॉज ऑफ जिंक ऑक्साइड मटेरियल. जैसे ही यहाँ पे जिंक ऑक्साइड मटेरियल लगता है, वैसे इसलिए उसे हम एक और पॉइंट समझ सकते हैं कि एडिशनल मटेरियल हमें रिक्वायर्ड होता है गैपलेस टाइप में, और गैप टाइप में हमें वो एडिशनल मटेरियल नहीं लगता. और जब भी बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज आ जाता है, मीन्स लाइटनिंग हाई ओवर वोल्टेज आ जाता है, तब रॉड जो होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं. और जो गैपलेस टाइप होता है उसकी स्ट्रेंथ थोड़ी ज़्यादा होती है, इसलिए वो डैमेज नहीं होता. ठीक है, और इसमें हम लास्ट पॉइंट डिस्कस करेंगे. स्पार्क में ऑकर फॉर सम टाइम इवन एट लो वोल्टेज में भी कभी कभी स्पार्क ऑकर हो सकता है, और गैपलेस टाइप में ऐसा नहीं होता क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, वो स्पार्क आने नहीं देता. दैट्स ऑल. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आई होप आपको समझ में आ गया होगा. आपको इससे कोई एडिशनल पॉइंट्स अगर आपको पता होगी तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कीजिए, मैं वो भी कवर कर लूँगा. और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए. और मैंने सारे वीडियोस ऐसे नोट्स बना कर बनाए हैं, इसलिए आपको अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए. थैंक यू.